के नीचे प्रॉब्लम था, ये हाँ। पूरा हड्डी रीढ़ का। कितने समय से समस्या थी आपको? समस्या तो लगभग हो गया कोरोना के टाइम से हुई, 4 साल। और आप बाहर दुबई में जॉब करते थे? सऊदी में। सऊदी में जॉब करते थे, तो वहाँ से आपने मेरे को वीडियो हाँ, वगैरह? वीडियो देख के फिर बम्बई आया, बम्बई से कॉल किया था। अच्छा, हाँ। तो अब कैसा है आपका इलाज अभी कराने तो में? आराम है। आराम है? बहुत ये आराम है, थोड़ा 1 महीने से हल्का करीब है। इलाज चल रहा है आपका? हाँ, 1 महीना हो गया। और इस बीच में अब कोई समस्या ज़्यादा बढ़ नहीं रही ना? सब नॉर्मल है? सब नॉर्मल है। सब नॉर्मल है। क्या कहना चाहेंगे आप क्लिनिक के बारे में? क्लिनिक के बारे में आइए, हाँ। जरूर आइए। अच्छा, आराम हमको बहुत है, कम से कम हमको 4 साल हो गया इलाज कराते कराते, ओके। लेकिन नहीं आराम हुआ। लेकिन अभी बहुत आराम है, बस अब आराम। हल्का है, ये सेशन और ले लूँगा हाँ, तो हो जाएगा आराम। और लोगों से क्या बोलना चाहेंगे? बोलना चाहेंगे यही कि आइए, विजिट करिए। हाँ, अच्छे हैं डॉक्टर साहब। चल ठीक है, अपना थैंक लखनऊ में है, नज़दीक भी है। यू।